शाम का वक्त था जब लहरें साहिल पर आहिस्ता आहिस्ता चूमकर वापस लौट रही थीं। सूरज डूबने वाला था और आसमान नारंगी सरख रंगों से भरा हुआ था। आमना साहिल के किनारे बैठी थी, घुटनों को सीने से लगाए, आंखों में एक खालीपन था। वो सोच रही थी कि जिंदगी क्यों इतनी खाली लगती है जब दिल में कोई खास शख्स ना हो। उसके बाल हवा में उड़ रहे थे। वो अपने आप से बातें कर रही थी, कब तक यूं अकेला रहूंगी। तभी उसे एक आवाज सुनाई दी, यहाँ अकेला बैठना खतरनाक है, सूरज डूबने वाला है। आमना ने मड़कर देखा तो एक लंबा कद का लड़का खड़ा था, सफेद शर्ट और जीन्स में, आंखों में एक नरम चमक। वो मुस्कुराया और बोला, मैं अरसलान, यहाँ रोजाना सैर करने आता हूँ, तुम पहली बार नजर आई हो। आमना ने शर्माते हुए कहा, मैं आमना बस कभी कभार आती हूँ जब दिल बोझल हो। अरसलान ने उसके पास बैठने की इजाजत मांगी। आमना ने सिर हिला दिया। दोनों खामोश बैठे रहे। लहरें आवाजें दे रही थीं। अरसलान ने आहिस्ता से कहा, कभी कभार खामोशी में भी बहुत कुछ कहा जाता है। आमिना ने मुस्कुराकर कहा, हाँ, और कभी कभार खामोशी में दिल की बातें सुनाई देती हैं। वो दोनों एक दूसरे की तरफ देखने लगे। अरसलान की आंखों में एक अजीब सी गहराई थी जो आमना को अपनी तरफ खींच रही थी। अरसलान ने पूछा, क्या तुम्हें भी लगता है कि कुछ लोग पहली मुलाकात में ही जान पहचान लगते हैं? आमना ने सिर झुकाकर कहा, शायद तुम्हारे साथ भी ऐसा ही लग रहा है। सूरज डूब गया, सितारे निकल आए। अरसलान ने कहा, चलो थोड़ी देर सैर करते हैं। आमिना उठी। दोनों साहिल पर चलने लगे। पांव रेत में धंसते जा रहे थे। अरसलान ने कहा, मैं शायरी लिखता हूँ, तुम्हारे लिए एक शेर सुनाऊं? आमना ने हाँ में सिर हिलाया। अरसलान ने आहिस्ता से पढ़ा, तेरी आंखों में डूबकर मैंने देखा है समंदर, तेरे होंठों की मुस्कुराहट में छिपा है मेरा साहिल। आमिना की आंखें नम हो गईं। वो बोली, ये बहुत खूबसूरत है। अरसलान ने कहा, ये तुम्हारे लिए है। वो दोनों रखते चले गए। अरसलान ने आमना का हाथ पकड़ा। आमना ने हाथ नहीं छुड़ाया। दोनों के दरमियान एक खामोशी थी जो बहुत कुछ कह रही थी। अरसलान ने कहा, मैं तुम्हें कभी तकलीफ नहीं देना चाहता, बस तुम्हारे साथ ये लम्हे गुजारना चाहता हूँ। आमिना ने आंखें उठाकर कहा, मुझे भी यही चाहिए, मगर जिंदगी में बहुत रुकावटें हैं। अरसलान ने मुस्कुराकर कहा, रुकावटें तो आती हैं, मगर मोहब्बत अगर सच्ची हो तो सब पार कर जाती है। वो दोनों रात भर साहिल पर बैठे रहे, बातें करते रहे, एक दूसरे के ख्वाब सुनते रहे। अरसलान ने बताया कि वो एक छोटे से शहर से आया है, लिखने का शौक है। आमना ने बताया कि वो अकेली रहती है, माँ बाप दौर हैं, दिल में तन्हाई है। दोनों ने एक दूसरे को समझा, एक दूसरे के दर्द बांटे। जब सुबह की पहली किरण निकलने लगी तो अरसलान ने कहा, कल फिर मिलेंगे? आमना ने मुस्कुराकर कहा, हाँ, यहाँ इसी वक्त। अरसलान ने उसके माथे पर हल्का सा बोसा दिया और चला गया। आमना घर वापस आई तो उसका दिल हल्का हो चुका था। वो सोच रही थी कि शायद ये मोहब्बत की शुरुआत है, एक ऐसी मोहब्बत जो उसकी जिंदगी बदल देगी। कल का वादा पूरा हुआ। आमिना फिर साहिल पर पहुंची। अरसलान पहले से मौजूद था, एक छोटा सा गुलदस्ता हाथ में लिए। उसने मुस्कुराकर कहा, ये तुम्हारे लिए। आमना ने गुल ले लिए और कहा, तुमने याद रखा। अरसलान ने कहा, तुम्हें भूलना मुमकिन नहीं। वो दोनों फिर साहिल पर चलने लगे। इस बार हाथ हाथ में थे। अरसलान ने कहा, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ आमना, तुम मेरे साथ जिंदगी गुजारोगी? या आमना की आंखें भर आएं। वो बोली, मैं भी यही चाहती हूँ, मगर मेरी फैमिली दूर है। और तुम्हारी? अरसलान ने कहा, मैं सब मनवा लूंगा, तुम बस हाँ कह दो। आमिना ने सर हिला दिया और कहा, हाँ। वो दोनों खुशी से पागल हो गए। अरसलान ने उसे गले लगाया। आमिना ने उसके सीने में चेहरा छिपा लिया। लहरें उनकी खुशी का गवाह बन रही थीं। कुछ दिनों बाद अरसलान ने अपने घर वालों से बात की। माँ बाप ने पहले इनकार किया, मगर जब अरसलान ने आमिना की तस्वीर दिखाई और कहा, ये मेरी जिंदगी है, तो वो मान गए। आमिना ने भी फ़ोन पर अपने वालिदैन को बताया। पहले रोए, फिर मान गए। शादी का दिन तय हुआ। आमिना दुल्हन बनी, सरख लिबास में, आंखों में खुशी के आंसू। अरसलान ने उसे देखा तो दिल कहा, ये मेरी है, हमेशा के लिए। निकाह हुआ। दोनों ने कबूलियत का लफ्ज़ कहा। घर वाले खुश थे। दोस्त मुबारकबाद दे रहे थे। रात को जब वो अकेले हुए तो अरसलान ने आमिना को गले लगाया और कहा, आज से तुम मेरी बीवी हो। आमिना ने शर्मा कर कहा, और तुम मेरे शौहर। अरसलान ने उसके हाथ चूमे और कहा,
मैं तुम्हें कभी उदास नहीं होने दूंगा। आमिना ने कहा, मुझे तुम पर भरोसा है। दोनों एक दूसरे के करीब आए। उर्सलान ने आहिस्ता से उसके होठों पर बोसा दिया। आमिना ने आंखें बंद कर लें। ये मोहब्बत की पहली रात थी, जहां दर्द नहीं था, सिर्फ प्यार था, सुकून था। उर्सलान ने उसे प्यार से छुआ। आमिना ने उसे गले लगाया। दोनों एक दूसरे में खो गए। सुबह हुई तो आमिना ने अरसलान को देखा और मुस्कुराई। सुबह बखैर मेरे शौहर, अरसलान ने कहा। सुबह बखैर मेरी जान। दोनों हंस पड़े। जिंदगी अब खुशियों से भरी थी। वो दोनों साहिल पर फिर गए, वही जगह जहां सब शुरू हुआ था। अरसलान ने कहा, ये साहिल हमारी मोहब्बत का गवाह है। आमिना ने कहा, और अब हमारी खुशियों का। दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया। लहरें आहिस्ता आहिस्ता उनके पांव छू रही थीं, जैसे कह रही हूं कि मोहब्बत हमेशा जीत जाती है। अरसलान ने आमिना के कान में कहा, मैं तुमसे वादा करता हूं, हर पल तुम्हारा साथ निभाऊंगा। आमिना ने मुस्कुराकर कहा, और मैं तुम्हारी हमेशा रहूंगी। सूरज निकल आया। आसमान साफ था। इनकी जिंदगी भी अब साफ और रोशन थी। मोहब्बत ने सब कुछ बदल दिया था। अब वो एक थे हमेशा के लिए। एक ऐसी मोहब्बत जो वक्त के साथ और गहरी होती जाएगी, और साहिल की लहरें हमेशा उनकी कहानी सुनाती रहेंगी।